आइए अनबॉक्सिंग देख लेते हैं आरसीएफ कंपनी के 18 इंच के बेस स्पीकर का। और आरसीएफ के स्पीकर बहुत ही अच्छे होते हैं, इनके प्रोडक्ट बहुत ही अच्छे होते हैं जो कि हमारे शोरूम में आपको मिल जाएगा। और स्पीकर की मॉडल नंबर की बात करें तो LF18G401 लिखा हुआ देखने को मिलेगा। 8 ओम स्पीकर का इम्पिडेंस हो जाता है। और यहाँ पर एक स्पीकर का MRP प्राइस 42,163 रुपया है। पर आगे वीडियो में इसका अनबॉक्सिंग, साउंड चेक और प्राइस डिटेल्स मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो में हमारे कंटिन्यू बने रहें। और इससे पहले जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलें। और जैसे कि मैं अपने हर वीडियो में बताता हूँ कि बड़े भैया जी अपने रतेरियल साउंड एंड इलेक्ट्रॉनिक, सुभाष चौक, रायगढ़, छत्तीसगढ़, आहूजा एंड स्टूडियो मास्टर के डीलर हैं। तो यहाँ से आप डीजे साउंड से संबंधित कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। और दोस्तों, प्रोडक्ट आप जहाँ से भी खरीदें, डीलर से ही खरीदें ताकि आपको अच्छे प्राइस में अच्छे प्रोडक्ट मिल पाएँ। और इसका अनबॉक्सिंग हो गया है। और इसके साथ में अपने को मिल जाता है एक कार्ड जो कि आरसीएफ कंपनी की तरफ से दिया जाता है। इसके कुछ डिटेल्स आपको इसमें देखने को मिलेगा जो कि ओरिजिनल में ही आपको देखने को मिलेगा। और ओपन होने के बाद स्पीकर कुछ इस प्रकार से दिखता है। मैग्नेट के ऊपर में यहाँ पर कुछ भी मेंशन नहीं किया हुआ है कंपनी ने। पेपर में ही यहाँ पर कुछ इसके नंबर दिए हुए हैं। लीड बार आप देख पाएंगे बहुत ही मोटा है और आसानी से ख़राब होगा नहीं अन्य स्पीकर के मुकाबले। इसका लीड बार मुझे बहुत ही ज़बरदस्त लगा, बहुत ही अच्छा लगा, आसानी से ख़राब होगा नहीं। और आरसीएफ कंपनी के स्पीकर है दोस्तों, जल्दी से ख़राब होने का चांसेस ही नहीं है। अगर आप में से कोई भाई इस स्पीकर को इस्तेमाल करते हैं तो अपना एक्सपीरियंस हम तक जरूर शेयर करें। और यहाँ पर इसके कुछ सीरियल नंबर दिया हुआ है जो कि एक ओरिजिनल का पहचान होता है। यहाँ से आप अपना कनेक्शन कर पाएंगे माइनस प्लस। यहाँ पर कुछ भी मेंशन नहीं किया हुआ है, आप देख पाएंगे। चेसिस में यहाँ पर इसके मॉडल नंबर लिखा हुआ आपको देखने को मिलेगा। LF18G401 यहाँ पर लिखा हुआ है। प्रोग्राम पावर आपको 1800 वाट देखने को मिलेगा। 900 वाट यस पावर के साथ में आता है। वॉइस कोइल जो है दोस्तों 4 इंच इन और आउट में देखने को मिलेगा। फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स 30 हर्ट्ज से 1 लाख हर्ट्ज तक देखने को मिलेगा। 8 ओम इम्पिडेंस के साथ आरसीएफ यहाँ पर लिखा हुआ है। मेड इन इटली का यह प्रोडक्ट है। और आरसीएफ के प्रोडक्ट के बारे में जितना ही कहें, जितना ही तारीफ करें उतना ही कम होने वाला है। पेपर कोन आप वीडियो के माध्यम से देख पाएंगे, बहुत ही ज़बरदस्त मटेरियल से यहाँ पर तैयार किया गया है। इसका डस्ट कैप भी बहुत ही अच्छा है जो कि मशीन सील्ड है। और समय समय पर मैं आप लोगों के लिए एक प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग, साउंड चेक वीडियो लेकर आता रहता हूं। तो अगर आपको मेरा जानकारी, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलें। और यहाँ पर अपना कनेक्शन हो रहा है साउंड चेक के लिए। और प्राइस जो है दोस्तों यहाँ पर स्क्रीन पर शो हो रहा है, आप देख पाएंगे। तो चलिए देखते हैं साउंड चेक। हेडफोन लगा लीजिएगा बेहतर क्वालिटी के लिए।